विनायक जी आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठाइए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर विनायक जी प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने आपको तहे दिल से याद कर रहा है। मिस्टर विनायक जी प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।